ऑफिशियल एंड माय नेम इज भरत। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट का। आप सभी लोगों का एग्जाम पूरी तरीके से कंडक्ट करा लिया गया है। 17 दिसंबर को आपका ग्रुप डी का एग्जाम था और 18 दिसंबर दिन रविवार को आपका पूरी तरीके से जूनियर असिस्टेंट के जितने भी कैंडिडेट थे उनका पूरा एग्जाम कंडक्ट करा लिया गया। मतलब पूरी तौर से आपका रिटर्न एग्जाम हो गया है। अब आपका रिजल्ट आना बाकी है। रिजल्ट आने के बाद ज़्यादा दिन आपको नहीं मिलेंगे। टोटल कितने दिन आपको मिलेंगे टाइपिंग टेस्ट के लिए, ठीक है। आपके जितने भी जूनियर असिस्टेंट के कैंडिडेट हैं ग्रुप सी के पोस्ट वाले, जिन लोगों ने अप्लाई किया था, जिन लोगों ने एग्जाम दिया है, अब उनका टाइपिंग टेस्ट है और टाइपिंग टेस्ट इज द लास्ट स्टेज है आपका, ठीक है। यही लास्ट पड़ाव है। अगर इस पूरे रास्ते को अगर आप पार कर लेते हो तो आपका सिलेक्शन पक्का है, ठीक है। इसमें ना कोई इंटरव्यू है, ना ही कोई फिजिकल टेस्ट वेस्ट, कुछ नहीं है, बस आपका टाइपिंग है। अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं तो आप टाइपिंग में पूरी तरीके से लग जाइए। लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट कह रहे थे कि सर टाइपिंग से रिलेटेड एक पूरी तरीके से वीडियो बना दीजिए, जितने भी हमारे डाउट है उसको क्लियर कर दीजिए। तो ये आज के इस वीडियो में हम पूरा बात करेंगे कि आफ्टर रिजल्ट आने के बाद आपको कितने दिन का समय मिलेगा टाइपिंग के लिए। टाइपिंग के लिए आपको क्या हिंदी और इंग्लिश दोनों में टाइपिंग देनी है, क्या हिंदी और इंग्लिश की जो टाइपिंग देनी है वो किस फॉन्ट पे देनी है, ठीक है। कुर्तीदेव पे देनी है या मंगल पे देनी है या अदर किसी पे फॉन्ट पे एक्सेप्ट करेगा, किस फॉन्ट पे आपको ये पूरे तरीके से टाइपिंग टेस्ट देना है। क्या ये टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाइड नेचर का है, क्या ये भी आपके इसमें मार्क्स मिलेंगे, या क्या ये भी आपके एग्जाम में ही काउंट होगा, ये पूरा कंप्लीट हम बात करेंगे, ठीक है। और इन सबके साथ साथ जितने लोग टाइपिंग में अगर फेल होंगे क्या उन्हें दूसरा चांस मिलेगा, क्या उन्हें दूसरी पोस्ट मिलेगी, क्या उन्हें कोड जो इसमें एक है कि अप्रेंटिस वाला, ठीक है, पोस्ट अप्रेंटिस वाला एक है इसमें पद है, क्या वो उन्हें मिलेगा टाइपिंग में फेल होने पे, क्या वो अप्रेंटिस का जॉब उन्हें मिलेगा। तो बहुत सारे कैंडिडेट के बहुत सारे डाउट थे। आज के इस वीडियो में पूरी तरीके से इन्हीं डाउट पे चर्चा करेंगे और आपके सभी डाउट को क्लियर करेंगे। तो जितने भी दोस्त इस वीडियो को देख रहे हैं, इलाहाबाद हाई कोर्ट से रिलेटेड कोई भी नई अपडेट आती है इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहेगी और जल्दी से इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब है। इलाहाबाद हाई कोर्ट का, ठीक है। तो इसका जो एग्जाम है ग्रुप सी का आपका 18 दिसंबर को हो गया। अब आपके जो रिजल्ट है वो लगभग जनवरी के सेकंड वीक या जनवरी के थर्ड वीक तक पूरी तरीके से अनाउंस कर दिया जाएगा। 100% अनाउंस कर दिया जाएगा। और फिर उसके बाद जैसे ही रिजल्ट आपका आएगा आप अपने मार्क्स मैच करोगे, कट ऑफ देखोगे, ठीक है। जितने कैंडिडेट पास होंगे, ठीक है, तो उसका 5 गुना कैंडिडेट लगभग टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। 5 गुना कैंडिडेट को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा और ज़्यादा दिन का समय नहीं मिलेगा। अगर जहाँ तक मैं टाइप की बात करूँ तो जैसे ही रिजल्ट जारी हुआ उसके 1 हफ्ते बाद आपका पूरी तरीके से टाइपिंग के लिए पूरी तरीके से एक नोटिस आ जाएगी और ज़्यादा से ज़्यादा आपका रिजल्ट आने के बाद 25 से 30 दिन का आपको समय मिलेगा। ज़्यादा ज़्यादा 25 दिन, बस, उससे ज़्यादा नहीं, उससे ज़्यादा का समय आपको नहीं मिलेगा। आपका डेट डिसाइड हो जाएगा टाइपिंग का, ठीक है। पूरी तरीके से जो टाइपिंग का एग्जाम होता है वो पूरी तरीके से आपका डिसाइड हो जाएगा और आपको एग्जाम देने जाना पड़ेगा। तो ज़्यादा समय नहीं मिलेगा। तो जितने लोग के मार्क्स अच्छे हैं वो अपनी तैयारी को चालू कर दें टाइपिंग के लिए, ठीक है, क्योंकि टाइपिंग आसान नहीं है, काफ़ी अच्छी टाइपिंग रहनी चाहिए, तभी आप बीट कर पाओगे सभी अदर स्टूडेंट को और टाइपिंग में आप पास कर पाओगे अपने आप को, ठीक है। तो चलिए मैं आपको पीडीएफ पढ़ के बताता हूँ, पीडीएफ पे टाइपिंग से रिलेटेड क्या क्या कहा गया है, क्योंकि बहुत सारे लोग पीडीएफ को पढ़ते नहीं है, सीधा वो एग्जाम देते हैं, फॉर्म भरते हैं, यही सब करते हैं, ठीक है। तो टोटल में आपके जो डाउट क्लियर करूंगा वो ऑफिशियल नोटिस से ही मैं आपके डाउट पूरी तरीके से क्लियर करूंगा। तो यहाँ मैंने पीडीएफ ओपन कर रखा है इलाहाबाद हाई कोर्ट का, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेज फर्स्ट आप लोगों ने दे दिया है, ठीक है, यहाँ एग्जाम वाला। तो यहाँ पे देखिए नीचे दिया है स्टेज सेकंड, ठीक है। तो स्टेज सेकंड में यहाँ पे कह रहा है कि हिंदी और इंग्लिश टाइप टेस्ट ऑन कंप्यूटर। हिंदी और इंग्लिश के वर्ड आपको टाइप करने होंगे कंप्यूटर पे, ठीक है। 25 वर्ड पर मिनट आपको क्या टाइप करना है, हिंदी टाइप करना है। मतलब 1 मिनट में 25 वर्ड आपको हिंदी टाइप करना है और 30 वर्ड पर मिनट फॉर इंग्लिश। और 1 वर्ड मतलब 1 मिनट में आपको 30 वर्ड इंग्लिश के टाइप करने हैं, ठीक है। तो लगभग आप सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे। 1 मिनट में मतलब 25 वर्ड पर, हिंदी के 25 वर्ड पर मिनट होना चाहिए और इंग्लिश का थोड़ा 5 ज़्यादा कर दीजिए, 30 वर्ड पर मिनट आपके टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। तो आपका स्पीड लगभग क्लियर हो गया। हिंदी का 25 है जो कि काफ़ी डिफिकल्ट होता है, हिंदी तो इंग्लिश से काफ़ी डिफिकल्ट होता है, ठीक है। और इंग्लिश का 30 वर्ड पर मिनट है। तो लगभग सभी कैंडिडेट जो लोग टाइपिंग मतलब टाइपिंग की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, उनका तो लगभग क्लियर हो जाएगा, इंग्लिश क्लियर हो जाएगा। हिंदी में आप लोग अच्छे तरीके से फोकस कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आगे मेंशन किया गया है कि आपका ये 25 मार्क्स आपको मिलेगा हिंदी टाइपिंग के लिए। मतलब 25 मार्क्स हिंदी के लिए, 25 मार्क्स आपको इंग्लिश टाइपिंग के लिए मिलेगा। और यहाँ नीचे देखिए मिनिमम क्वालिफाइड मार्क्स 10 मार्क्स आउट ऑफ 25 फॉर बोथ हिंदी एंड इंग्लिश टाइप टेस्ट। मतलब आपको हिंदी का जो टाइपिंग टेस्ट आपका होगा वो 25 मार्क्स का होगा। 25 मार्क्स में आपको 10 मार्क्स लाने होंगे। ये क्वालिफाइड नेचर का, देखिए क्वालिफाई करने के लिए है, ठीक है, मिनिमम क्वालिफाइड मार्क्स। इसके मार्क्स आपके क्या होंगे, ऐड होंगे, ठीक है।
देखिए यहाँ पे अभी ऐड हो गई या नहीं हो गई ये अभी नीचे मैं पूरी तरीके क्लियर कर दूंगा। अभी जो यहाँ पे मेंशन है कि मिनिमम क्वालिफाई, मतलब इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए आपको 10 मार्क्स मिनिमम लाने होंगे हिंदी में, और इंग्लिश में भी आपको 10 मार्क्स लाने होंगे 25 में। अगर आप 10 से कम लाते हो तो आप पे कॉपी चेक नहीं होगा पूरी तरीके से, मतलब कॉपी कह रहा है मतलब आप फेल घोषित हो जाओगे, पूरी तरीके से आपको फेल कर दिया जाएगा, ठीक है, मतलब आप क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। तो 25 में 10 आपको लाना है हिंदी में, 25 में इंग्लिश में भी आपको 10 लाना है, ये मिनिमम है। यहाँ देखिए यहाँ मिनिमम लिखा हुआ है, ठीक है, मैक्सिमम आप जितना लेकर आओगे वो आपका एग्जाम में ऐड होगा, ठीक है। अब आइए आगे बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए ये एक लाइन बहुत अच्छी लिखी गई है, द कैंडिडेट शुड secure at least 10 marks of Hindi out of 25 marks in type test or computer both English and Hindi respectively. The candidate secure less than 10 marks in any of the test either Hindi or English shall not be considered eligible for the final selection. पूरी तरीके से यहाँ पे कह दिया गया है कि 10 मार्क्स अगर नीचे आपके आते हैं मार्क्स टाइपिंग टेस्ट में, दोनों में 10 से नीचे, ठीक है, तो आपको तुरंत मतलब पूरी तरीके से आप फाइनल सिलेक्शन से बाहर हो जाओगे। क्लियर। अब चलिए आगे देखते हैं। आगे पीडीएफ पे ये मैंने ओपन कर रखा है, इसी पीडीएफ पे आपका सिलेक्शन प्रोसेस इसमें पूरी तरीके से क्लियर है। देखिए अभी आपके सबके डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो स्टेज सेकंड देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है टाइप टेस्ट ऑन कंप्यूटर, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है हिंदी और इंग्लिश टाइप टेस्ट आपका होगा कंप्यूटर, ठीक है, फॉर द पोस्ट ऑफ कैटेगरी ग्रुप सी के लिए आपका यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होगा हिंदी इंग्लिश दोनों का, ठीक है, क्लर्कियल कैडर की ये जॉब है ग्रुप सी में, ठीक है, शैल बी हेल्ड ऑन द डेट टू बी नोटिफाइड आफ्टर द डिक्लेरेशन ऑफ द रिजल्ट ऑफ स्टेज फर्स्ट रिटन एग्जामिनेशन, मतलब जैसे ही रिटन एग्जाम का रिजल्ट आ जाएगा फिर उसके बाद आपको नोटिफाइड मतलब पूरी तरीके से सूचित कर दिया जाएगा इसके डेट के बारे में टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड, ठीक है, ये पूरा इस पे कहा गया है। द कैंडिडेट will be provided a passage approximately 250 word for Hindi type test to be typed in 10 minutes on computer। हिंदी टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको 250 वर्ड का एक पूरा पैसेज दिया जाएगा जो हिंदी में रहेगा, 250 वर्ड का मतलब 250 शब्दों का आपको एक पैसेज दिया जाएगा और उस पैसेज को आपको समय जो दिया जाएगा वो 10 मिनट दिया जाएगा, ठीक है, क्लियर। 250 वर्ड का आपका शब्दों का पैसेज रहेगा और उसे 10 मिनट में आपको टाइप करना है और दोनों को डिवाइड कर देंगे तो लगभग 25 वर्ड पर मिनट आ रहा है, मतलब 10 मिनट में अगर आप वो 250 वर्ड टाइप कर लेते हो तो आपकी स्पीड मेंटेन है, आप आराम से एग्जाम क्वालिफाई कर ले जाओगे, ठीक है, 10 मार्क्स से ज़्यादा ही आपको मिलेंगे। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे कह रहा है आगे कि कैंडिडेट यहाँ पे कैंडिडेट विल बी प्रोवाइडेड ए पैसेज अप्रॉक्सीमेटली 300 वर्ड फॉर इंग्लिश टेस्ट टू बी टाइप विद इन 10 मिनट ऑन कंप्यूटर। इंग्लिश के लिए आपको कितने वर्ड का पैसेज मिलेगा, तो 300 वर्ड का पैसेज आपको इंग्लिश के लिए मिलेगा और भी टाइप इस पर भी 10 मिनट ही है, ठीक है। 300 को 10 से अगर आप डिवाइड करोगे तो 30 वर्ड पर मिनट आएगा। अगर आप 300 वर्ड मतलब 300 शब्दों का पैसेज आपको 10 मिनट में टाइप करना है वो भी इंग्लिश में, अगर आप इसे टाइप कर लेते हो एग्जाम आप आसानी से क्वालिफाई कर लोगे। ओनली 10 मिनट में आपको टाइप करने हैं 300 वर्ड, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या नेगेटिव मार्किंग है, इसमें कोई भी वर्ड गलत टाइप करने पे अभी आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। Only in script keyboard layout और बंगल फॉन्ट विल बी यूज फॉर हिंदी टाइप टेस्ट ऑन कंप्यूटर, मतलब हिंदी टाइपिंग के लिए आपके पास बंगल की फॉन्ट से ही आपको टाइपिंग टेस्ट देना है, ठीक है। तो आप सभी लोग जिनके मार्क्स अच्छे हैं पूरी तरीके से आप तैयार हो जाइए अपने एग्जाम अपने टाइपिंग टेस्ट के लिए, ठीक है। और आप अपनी प्रैक्टिस किस फॉन्ट पे टाइप करेंगे, किस फॉन्ट पे आप अपनी प्रैक्टिस करेंगे टाइपिंग टेस्ट का, वो बंगल, ठीक है, बंगल फॉन्ट पे आप अपनी टाइपिंग की जो है तैयारी पूरी तरीके से चालू कर दीजिए। कुर्ती देव नहीं, क्या समझ में आया, बंगल, ठीक है। तो बंगल फॉन्ट पे आप पूरी तरीके से अपने हिंदी टाइपिंग की तैयारी चालू कर दीजिए, क्लियर। बंगल फॉन्ट यहाँ पे कहा गया है तो बंगल पे ही आप कीजिएगा, कुर्ती देव पे आप मत करके जाइएगा, ठीक है। तो बंगल पे आप फॉन्ट पे आप अपनी तैयारी चालू कर दीजिए। इन सब के साथ साथ यहाँ पे कह रहा है कि The test shall be conducted in online mode on computer and concept shall be provided on the computer screen। जो आपका ये टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा ये कंप्यूटर पे लिया जाएगा, ठीक है, कोई भी टैबलेट वगैरह ये सब तो नहीं रहेगा, कंप्यूटर पे आपका ये टेस्ट लिया जाएगा, ऑनलाइन मोड में रहेगा पूरी तरीके से। ये जो टेस्ट रहेगा ये ऑनलाइन आपका रहेगा, ठीक है, ये पूरी तरीके से कहा गया है। और जो पैसेज वगैरह आएंगे वो आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे आएगा और नीचे ही आपको ऐसे टाइप करना रहेगा, ठीक है। जितने लोग पहले टाइपिंग का टेस्ट दिए होंगे उन्हें मालूम होगा कि कैसे टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम होता है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए इंटरव्यू शैल नॉट बी पार्ट ऑफ सिलेक्शन प्रोसेस, मतलब यही आपका लास्ट स्टेज है जैसा मैंने पहले कहा है। इसके बाद इंटरव्यू नहीं है, अगर आप इसे क्वालिफाई कर ले तो आपका सिलेक्शन पक्का है, 100% आपका सिलेक्शन पक्का है। यहाँ पे आगे देखते हैं। आगे इसमें अदर जो स्टेज सेकंड के लिए कह रहा है कि स्टेज सेकंड हिंदी इंग्लिश टेस्ट कंप्यूटर, ठीक है। तो एक कैंडिडेट यहाँ सिलेक्शन प्रोसेस पे देखिए आफ्टर रिटर्न ए कंबाइंड मेरिट लिस्ट फॉर द पोस्ट कैटेगरी सी क्लर्कियल कैडर विल बी प्रिपेयर्ड ऑन द बेसिस ऑफ मार्क्स ऑब्टेन्ड बाय कैंडिडेट इन ऑफलाइन स्टेज फर्स्ट रिटर्न एग्जाम, मतलब रिटर्न एग्जाम में जितने आप लोगों ने रिटर्न एग्जाम दिया ही है उसके बेस पे अब आपकी मेरिट बनेगी, ठीक है, और मेरिट के आधार पे आपका रिजल्ट निकाला जाएगा, ठीक है। मतलब कौन कितना ज़्यादा मार्क्स पाया है पूरा एक मेरिट बना दिया जाएगा, पूरा कट ऑफ डिसाइड
डिसाइड कर दिया जाएगा, आपकी पूरी मेरिट बन जाएगी। ठीक है, जो लोग एग्जाम में पास होंगे उन्हें स्टेज सेकंड में आने का मौका मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ स्टेज सेकंड में क्या है, हिंदी इंग्लिश टाइप टेस्ट ऑन कंप्यूटर, हिंदी इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट आपका कंप्यूटर पे होगा। जो भी कैंडिडेट, ठीक है, सिक्योर्ड हायर मार्क्स इन मेरिट विल बी अफॉर्डेड द पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट्स। जो भी कैंडिडेट टाइपिंग को पास कर लेते हैं, मिनिमम क्वालिफाइड और 10 मार्क्स को पूरी तरीके से क्लियर कर लेते हैं, उन्हें जूनियर असिस्टेंट मेरिट में आते हैं। ठीक है, सबसे पहली बात, रिटन एग्जाम में अगर आप मेरिट में हैं, अच्छे मार्क्स आपके हैं और टाइपिंग आपने अच्छे से पास कर लिया, मतलब मिनिमम क्वालिफाइड, देखिए टाइपिंग टेस्ट आपका क्वालिफाइड नेचर का है। ठीक है, 10 मार्क्स अगर आप लेकर चले आए तो आप पूरी तरीके से क्वालिफाइड हो जाओगे। ठीक है, तो 10 मार्क्स से अबव आप लेकर आए तो आप पूरी तरीके से क्वालिफाई कर जाओगे। और मेरिट में अगर आपका नाम आएगा, फाइनल रिजल्ट में अगर मेरिट में आपका नाम आएगा तो आपको जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट मिलेगी। जूनियर असिस्टेंट जो ये पोस्ट है ये आपको मिलेगी। और जो लोग क्या करेंगे, अनलेस वैकेंसीज एग्जिस्ट देन रिमेनिंग सेलेक्टेड कैंडिडेट शैल बी अफॉर्डेड पोस्ट ऑफ पेड अप्रेंटिस इन द ऑर्डर ऑफ मेरिट। मतलब पूरी तरीके से यहाँ क्लियर हो गया है कि सबसे पहले आपका रिटर्न एग्जाम का रिजल्ट आएगा, उसमें जो मेरिट बनेगी, ठीक है, सभी कैंडिडेट की मेरिट बनेगी। जो लोग फेल हो गए वो तो बाहर ही हो जाएंगे, जो लोग कट ऑफ को क्रॉस करेंगे वो पूरी तरीके से पास रहेंगे। ठीक है, उन्हें टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा और टाइपिंग में मिनिमम क्वालिफाइड नेचर, मतलब मिनिमम आपको 10 मार्क्स लाने ही है। तो मिनिमम 10 मार्क्स अगर यहाँ पे कहा है तो ये टाइपिंग टेस्ट है, ये जाहिर सी बात है, यहाँ तो कहीं ऐसा नहीं लिखा है कि ये क्वालिफाइड नेचर का है। यहाँ पे सीधे सीधे जो मेंशन कर रहा है वो यहाँ पे लिखा है कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स। ठीक है, क्वालिफाई करने के लिए, ये नहीं लिखा है कि, चलिए ठीक है, इसको मैं मान लेता हूँ कि ये क्वालिफाइड नेचर का है, लेकिन तभी आपको 10 मार्क्स लाने पड़ेंगे। जो लोग टाइपिंग को पास करते हैं, फिर उसके बाद दूसरी बार मेरिट बनेगी आपका रिटर्न एग्जाम, और जो लोग टाइपिंग में पास किए रहेंगे उन सभी कैंडिडेट का फिर से एक बार मेरिट बनेगा। और जो फाइनल मेरिट में, ठीक है, जो टॉप करेगा, मेरिट जिसकी अच्छी रहेगी, जो अच्छे रैंक लाएगा, जो अच्छे मार्क्स लाएगा, उसे जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट मिलेगी। और जो लोग जिनके मार्क्स कम रहेंगे, उन्होंने भद्दे से ही टाइपिंग को पास कर लिया है, उन्हें पेड अप्रेंटिस का जो इसमें जॉब है वो उन्हें अलॉट किया जाएगा। बचे हुए सभी कैंडिडेट को पेड अप्रेंटिस की जॉब अलॉट की जाएगी। ठीक है, उन सभी को पेड अप्रेंटिस का पद दे दिया जाएगा। तो लगभग आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे कि जो लोग टाइपिंग को फेल होते हैं तो वो तो पहले से ही बाहर हो जाएंगे, और जो लोग टाइपिंग को पास भी कर लेते हैं लेकिन उनके रिटर्न एग्जाम में मार्क्स कम है तो उन्हें बाहर नहीं किया जाएगा, उन्हें पेड अप्रेंटिस की जॉब मिलेगी। ये इस पूरे पीडीएफ पे कहा गया है, कन्फर्म कहा गया है। ठीक है, तो जितने भी कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं, अभी भी उनके माइंड में कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा हो या रेलवे इलाहाबाद हाई कोर्ट से रिलेटेड कोई भी नई अपडेट के लिए इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें। हैशटैग हमारी ऑफिशियल।